दुबई अलादीन सिटी। दुबई क्रीक पर 4000 एकड़ पर बनने वाली यह है अलादीन सिटी। ये प्रोजेक्ट अलादीन और सिंबाद की स्टोरी से इम्प्रेस होकर बनाया जा रहा है, जिसमें बहुत सारी बिल्डिंग्स की शक्ल अलादीन के चिराग जैसी होगी। हर बिल्डिंग्स एक दूसरे से एयर कंडीशन टनल के जरिए जुड़ी रहेगी। अलादीन सिटी में होटल्स, ऑफिसेस, शॉप्स, फ्लैट्स होंगे ही और इसी के साथ 900 गाड़ियों की पार्किंग स्पेस भी होगी। अलादीन सिटी में क्या क्या फैसिलिटीज होगी ये जानने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक जरूर करें। ये प्रोजेक्ट दुबई की गवर्नमेंट की तरफ से बनाया जा रहा है, जिस पर 1125 अरब रुपए खर्च होंगे।